देखो, इस आदमी के छोटे भाई को जंगल के राजा शेर को बचपन से ही देखने का काफी ज्यादा मन करता था और इस आदमी का छोटा भाई शेर को देखने के लिए बहुत ही ज्यादा जिद करता रहता था। लेकिन इस आदमी के पास इतना ज्यादा टाइम नहीं था कि वो अपने भाई को चिड़ियाघर ले जाकर उसे शेर दिखाए। जिसके बाद ये आदमी अपने छोटे भाई के लिए परेशान न होते हुए एक गिफ्ट बनाने लगता है। लेकिन ये आदमी चॉकलेट से क्या बनाएगा वो देखने से पहले दोस्तों, अगर आपको चॉकलेट का केक खाना पसंद है तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और देखो, ये आदमी अपने छोटे भाई को खुश करने के लिए एक चॉकलेट का एक शेर बना देता है।